नए साल में हम रेजोल्यूशंस तो बहुत से लेते हैं। इस साल से मैं वॉक पे जाऊंगा, हेल्दी फूड ही खाऊंगा, अपनी नॉलेज को बढ़ाऊंगा। मगर क्या हमने कभी नेचर के लिए कोई रेजोल्यूशन प्लान किया? नहीं ना। अब वक्त है अपने साथ साथ नेचर के लिए भी रेजोल्यूशन लेने का। तो प्लान कीजिए, साल भर में 10 से 12 पेड़ लगाऊंगा, पानी की वेस्टेज नहीं करूंगा, इलेक्ट्रिसिटी सेव करूंगा और कार्बन एमिशन को कम करके नेचर में कंट्रीब्यूट करूंगा। #New Year Nature Resolution issued in public interest by Insolation Energy Limited. INA Solar wishes you a very happy new year.